Navasthan di kem every video how we work. Very good to see everybody once again here connected. The thing is what, first of all, let me know, can you guys hear my voice properly? Am I audible to everyone? Can you hear my voice properly? Is it clear or not? Okay, fine. Everyone can get me clearly. So we know very well, today is our presentation day. And I have choose some people, the topic for the presentation. OFU A7, it's a combined class of batch 43 and 44. It's a combined class of batch 43 and 44. I hope you guys can get that. So I have choose some people in my previous class, in my previous session. And I actually selected all of them that they have to present the topic. That's a role of a single parent child in our society. So I have choose some candidates from your class. So may I know that who they are? I just want you to get the comment from those people, those were selected. So the guys should write down present in the comment that 5 to 6 girls that I have selected. So if the girls can listen my voice properly, they are here, they are connected. So kindly write down present in the comment. We're gonna take a start from that girls. Yes. Okay, it's Alia, it's Tuba Siddiqui. No, I'm saying jin logo ko maine select kiya tha ji, those who were selected, jinke naam maine us din liye the, ke they all will present the topic. Wo kon kon ladkiyan thi ji, mujhe wo sab log zara comment karein, mein present likh denge, baki koi nahi likhega. Only that girls write down the present in the comment. Acha ji, it's Alia, it's Tuba Siddiqui and Madiha. Is it? Ye teen log abhi humare sath connected hain? Varda Bhatt, okay, fine. Madiha and Nimra. Where is Nimra? Acha, aap nahi thi. Okay, then why you write down the present, ji? Alia hai humare sath Varda Bhatt hai, aur iske alawa Madiha hai. What's about Nimra? Where is Nimra? Chalein ji, so let's take a start one by one from any of them. So we are going to take a start from Madiha. Madiha, I'm going to unmute you. You should please open up your camera as well. You are going to present the topic. We're going to take a start from the Madiha. Yes, Madiha, I'm going to unmute you. Kindly accept the notification. Come here and present the topic. Yes, Madiha, I have sent you the notification. Kindly accept. Yes, Madiha, your mic is open. Your mic is open. Sorry, ma'am, camera. Okay, it's okay. Carry on. Just speak on the topic. Acha, Bismillahirrahmanirrahim. Today I am going to present the topic, the role of single parent child in our society. First of all, I tell you the introduction. There are several rapid changes that took place in the 20th century. One of the drastic change was the breakdown of traditional family structure. During the last few decades, the number of single parents family increased rapidly. Today's worldwide single parents family represent about a quarter of all the families in Pakistan. 6% families are increasing. Single parents families are increasing. Single parents kids have both positive and negative aspects. If we talk about positive aspects, there are many children who are growing up with single parents. When they reach adulthood, they become more successful and happy because
Sometimes both parents and mothers, mother and father relation becomes stressful. They need to separate with each other. In this situation, single parent can good take care of children because kid need to peaceful environment. But in some cases, single parent do bad effects on the children. Children become rude or violent because they have less attention on their studies. They have inferiority complex other than kids. they have experienced emotional effects like depression and anxiety, mental illness. They become mature soon. I write little bit, but I can speak hesitantly. Okay, fine. Thank you so much, Madiha, for such a good effort. Moving towards to the next candidate. And the next candidate we have is Alia. Alia, I'm going to unmute you. Kindly accept the notification. It will be more better if you're going to come with your camera as well. Yes, Alia, sir. Assalamu alaikum, ma'am. Wa alaikum assalam. Can you open your camera? No, ma'am. Okay, carry on. Assalamu alaikum. My name is Ali Asif. I am from Batch 43. Today, the topic that was given to me is the role of the single parent child in our society. Now, first I will tell you that what is single parent child? A single parent is a person who lives with a child or children and who does not have a spouse or life in pair partner. Reasons for becoming a single parent include divorce, breakup, abandonment, death of the other parent, child birth by a single person or single person adoption. The second thing that I tell is how single parenting affects the child. Children raised by a single mother are more likely to fare worse on a number of dimensions, including their school achievement, their social and emotional development, their health, and their success in the labor market. Now, third is advantages and disadvantages of single parent child on family. First, I will tell you disadvantages. There are many disadvantages, but I will tell you first five. First is always short on money. Second is being overloaded with work. Third is feeling lonely. Fourth is disciplining your children can be a problem. Fifth is negativity in your child. At last, I will tell you how to reduce single parenting. Now, there are five ways to reduce single parenting. There are many other ways, but I will tell you five. First is single parenting after divorce is rarity that child fears. Second is know that you are not alone. Third is keep a routine. Fifth is always not hard work. Always not now about what are you doing. Fifth is don't be too hard on yourself. Sixth is give yourself some free time. Thank you. Okay, thank you so much. Yes, the next candidate we have is Vrida Bhatt. Vrida, I'm going to unmute you. Kindly accept the notification and present the topic that I have assigned you. Yes, Vrida Bhatt, it's your turn. I'm going to unmute you again. Kindly accept the notification. To present is the role of a single parent child in our society. So, first of all, a child that was left without her parents to care for him because they are diseased. And the child frequently grow up in a broken family structure. This thing, the thing which affects the single parent child is the age after 18 years, below 18 years. Because the child was so immature and it's difficult to handle him without single parents. Yes, and there are many factors that affect the single parent child. There are economic factors, there are social factors, there are
mentally factors that affects a single parent child. And it is very difficult for a single parent to handle this all the situation in a child, because it's a child grooming ages is after 18. A single parent attaches to her children so badly for company and support that it makes difficult for the child to leave the house. The various responsibility of child raising, hard work and earning will not give the parent enough time for themselves. Fatigues and pressure. They might cause the parents to be impatient and irritable, which causes the child very aggressive, rude, and quite. There are also many factors that are very good. There are also very positive effects on raising a child. For example, if a child see her mother or her single mother of struggling so hard, so it's a good impact for her child, because it relies all this right critical situations regarding this time strong woman. Pratha, there's a lot of distortion in your voice. Well, thank you so much for presenting the topic. Anybody else who want to talk about the topic, that's the role of a single parent child? Anybody else who thought that, yes, I can speak something about the topic, I have some knowledge about it and I can describe myself. Is there anyone who can listen to me? Is there anyone here? Hello? If you can hear my voice, so kindly write down yes in the comment. I need your presence. I don't need the silent people in my class. I ever said that. मुझे लगता है इन तीनों की प्रेजेंटेशन सुनते सुनते आप सब सो गए हैं. Isn't it? Hello, good morning, everybody. Good morning. Are you guys alive? Okay, fine. Oh my God, they are living. Well, good morning. सुबह हो गई है. उठ जाए सब, वापस उठ जाए. नींद पूरी हो गई है सबकी. Please, good morning. Yeah, thank you so much. अब सिकर नजर आना शुरू है भाई. I was like, a presentation वो लोग दे रहे हैं, so आप लोग गए. हाँ, Usama, we're gonna talk about it later. Mike can say, I was trying to unmute. मैं मुझे हुकुम करें बतूल, मुझे हुकुम करें आप, क्या आप जो है वो इस टॉपिक पे बोलना चाहती हैं. मैं किस लिए हूँ, मैं आपकी सुनने के लिए ही हूँ. मैं अनम्यूट करती हूँ आपको, आ जाए जल्दी से आ जाए बतूल. क्या कहना चाहती हैं आप? एक्सेप्ट करें अपनी स्क्रीन पे नोटिफिकेशन बतूल, जल्दी से आए जी, बताएं क्या कहना चाह रही हैं आप इस टॉपिक पे. वन हरी आप. अच्छा जी, पहली बात तो ये जी, अगर मैं इस वक्त आप लोगों को याद है आप ओके फाइन बतूल फाइन. अच्छा, आपको याद है अभी हमारे एडवांस क्लास की फर्स्ट क्लास में आई आस्क्ड वन क्वेश्चन टू एवरीबॉडी. Give me some comments about myself from the very first day, from the demo session to right now here, till at our basic classes. What exactly the thing you like that that's because you are here? मैंने कुछ चीजें पूछी. क्या अभी इन तीनों presentations में से किसी को भी यहाँ पर confidence नजर आया इन तीनों presentations में? मुझे सिर्फ येस और नो में जवाब देंगे सब. आप लोगों ने याद है आपने मुझे भी जज किया था आज से प्रीवियस सेशन में. मैंने सबसे पहले आप लोगों को अपना जज बना के एग्जैक्टली मुकद्दस, आई डू एग्री विद यू. क्या किसी को भी यहाँ पे कॉन्फिडेंस नजर आया? वेरी गुड. क्या किसी को भी यहाँ पर इंटोनेशन पैटर्न जो मैंने लेक्चर नंबर सेकेंड में आप लोगों को सिखाया था कि जब भी हम कुछ बोलते हैं अपनी आवाज की पिच के साथ हम प्ले करते हैं. सेकेंड बंदी थी आलिया थी, आई थिंक इन्होंने थोड़ा सा पिच के साथ खेलने की जरूर कोशिश की, मगर क्या आप लोगों को कोई नजर आया कि यहाँ कोई इंटोनेशन पैटर्न का इस्तेमाल कर रहा है? क्या कोई इंटोनेशन यूज करता हुआ नजर आया इन तीनों प्रेजेंटेशन में से आपको? राइट डाउन यस और नो, दैट्स इट. जरा जल्दी जल्दी प्लीज. मैंने कहा था रीडिंग नहीं करनी. मैंने आपको पहली कंडीशन बताई थी कि मुझे
फ्रंट पे नाम वही लोग लिखवाएंगे जो विद कैमरा आ सकते हैं, याद है आपको? मैंने कहा था सिर्फ वही लोग मेरे पास अपना नाम लिखवाएंगे जो विद कैमरा आ सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप कैमरे के साथ नहीं आना चाहते तो आप नाम ही मत लिखवाएं मुझे अपना। आप अपना हैंड रेज ना करें, चुप करके बैठे। अगर आपको लगता है कि मैं इतना कॉन्फिडेंस मेरे अंदर है ही नहीं तो आप लोग अपने बिना कैमरे के यहाँ कोई नहीं आएगा। ये कमिटमेंट थी मगर किसी ने कैमरा ओपन नहीं किया। सेकेंड थिंग इज वॉट कि मैंने आपको कहा था कि जिस वक्त आप लोग बात कर रहे होंगे, जिस वक्त आप प्रेजेंट कर रहे होंगे, उसमें आपने अपनी कॉन्वर्सेशन को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाना है ताकि लिसनर्स बोर ना हो। आपने तो माशाल्लाह पूरी क्लास सुला डाली, मुझे गुड मॉर्निंग कह के सबको जगाना पड़ा कि भाई उठ जाओ मैं भी हूँ यहाँ पे, इजंट इट? रीडिंग वाली बात तो अभी मैं कर ही नहीं रही ना कि रीडिंग की या फिर देख के नहीं पढ़ा या फिर पढ़ा या कैसे नहीं पढ़ा, ये वाली बात तो अभी मैं कर ही नहीं रही। तो दैट्स सो बैड कि जो चीजें मैंने कहीं किसी एक पे भी अमल नहीं किया गया फिर आप लोग कहते हैं कि हम इम्प्रूव नहीं कर रहे। भाई जो कहा है पहले उसकी प्रैक्टिकल चीजें करके देखेंगे तो इम्प्रूव हो गए ना। ऐसे कैसे होगा कि आपको मैं चीजें बताती रहूँ, समझाती रहूँ, चीजें करती रहूँ, ना आप प्रैक्टिस करेंगे ना आप उसको प्रैक्टिकल परफॉर्म करने की कोशिश करेंगे। जब आप उसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो इम्प्रूवमेंट कहाँ से आएगी, फिर आप जैसे वैसे के वैसे रहेंगे। ये बात याद रखिएगा कि ये चीजें बहुत ही ज्यादा जरूरी होती हैं कि आपने हर हाल में इस टॉपिक के ऊपर बात करनी है। मैं ये लेक्चर आज एक्चुअल में यहाँ खत्म नहीं कर रही, ये लेक्चर मैं आप लोगों का रिकंडक्ट करूंगी। नेक्स्ट सेशन में मैं आपको कुछ भी नया नहीं पढ़ाऊंगी, मैं इंटरव्यू स्किल्स की तरफ नहीं मूव करूंगी जब तक मुझे प्रेजेंटेशन स्किल्स दोबारा नहीं दी जाती। ये लेक्चर आपका दोबारा होगा, प्रेजेंटेशन स्किल्स में दोबारा से प्रेजेंटेशन होगी। मुझे एक बार फिर से मैं अपनी बात को रिपीट कर रही हूँ, मेरी बात और सारी कंडीशन काइंडली कान खोल के सुन लें, काइंडली कान खोल के सुन लें कि मैं क्या कह रही हूँ ताकि आप लोगों को पता हो कि आपने करना है क्या। Is that clear? सबसे पहली बात तो ये आपकी मुझे पिच हर हाल में क्लियर चाहिए, आपका एक एक वर्ड समझ आ रहा हो। आपकी फ्लुएंसी अच्छी थी, आलिया की फ्लुएंसी अच्छी थी, वर्दा की फ्लुएंसी अच्छी थी, बड़ी अच्छी थी नो डाउट। फ्लुएंसी होनी चाहिए, आप अटक अटक के सोच सोच के नहीं बोलेंगे। पेपर रीडिंग अलाउ नहीं होगी, कोई भी बंदा मुझे पेपर रीडिंग नहीं करता नजर आएगा। कैमरा हर हाल में आपका ओपन होगा, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो, कैमरा ओपन करेंगे और चाहे आप नकाब कर सकती हैं, आप जो चाहे कर सकती हैं, मुझे कोई इशू नहीं। सेकंड थिंग इज दैट कि जिस वक्त आप बोलेंगे तो आपने हर हाल में इस ऑडियंस के लिए कुछ इतना अच्छा सा प्रेजेंट करना है कि उनको सुनने में मजा आएगी। मुझे गुड मॉर्निंग ना करनी पड़े, मुझे इनको सुलाना नहीं है, इनको मैंने लोरियां सुनाने का नहीं कहा आपको कि आप आए दो मिनट में लोरी सुना के चले जाओ, सबको सुला दें। पता लगे 30 मिनट की क्लास है, मुझे 10 मिनट लग जाए सबको गुड मॉर्निंग करने में कि यार सुबह हो गई उठ जाओ, तो डोंट डू दैट। सो ये सारी कंडीशन है जी। द फर्स्ट थिंग, योर पिच शुड बी क्लियर, योर फ्लुएंसी शुड बी एप्रोप्रिएट, योर वर्ड्स शुड बी क्लियर टू एवरीबॉडी, यू आर नॉट अलाउड टू डू द पेपर रीडिंग, कैमरा वुड बी कंपल्सरी कीप इन माइंड। अगर आपका कैमरा काम नहीं करता, चीजें नहीं करती, आप प्रेजेंटेशन का पार्ट नहीं बनेंगे। यकीन करें जो लोग ये चीजें प्रैक्टिकली करके चले जाते हैं ना एक दफा, ये फिर पहला पहला होता है, पहली दफा खौफ आता है। एक बार आप इस चीज को करें, आप यकीन करें आपको अपने अंदर कैमरा जब क्लोज होगा ना, आप अपने अंदर इतना खुद को कॉन्फिडेंस फील करते हैं जो कि आपने 50 लोगों के सामने प्रेजेंट किया है, यू विल डेफिनेटली फील। एंड सेकेंड थिंग इज दैट ये जो एक मिनट बात कह दिए थी हमारी कहानी खत्म, ये नहीं होगा। कम से कम 3 to 4 मिनट तक आप यहाँ पर स्टे करेंगे विद कैमरा। विद कैमरा से जरा अंदाजा हो जाता है कि आप पेपर रीडिंग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अभी हमें क्या पता, आपकी पिच से पता लग रहा है बहुत सारे लोगों की क्या पेपर रीडिंग कर रहे थे। तो कैमरा को थोड़ा सा खुद से दूर रखेंगे, प्रॉपर सेट करके बैठेंगे। मैंने आपको कतई नहीं कहा आप मास्क लगा लें, आजकल तो एवरीथिंग इज गोइंग टू बी द पार्ट ऑफ दैट ना, तो आप मास्क लगा सकती हैं, आपकी जो है नकाब कर लें। मैंने आपको बिल्कुल ऐसे नहीं कहा कि आप ऐसे ही आ जाएं, तो मैं इस चीज को बिल्कुल ख्याल रख रही हूँ इस बात का, मगर ऐसा नहीं होगा कि आप मुझे ये कहें कि जी मैंने कैमरा ही नहीं ओपन करना। तो मैंने ये कंडीशंस पहले बता दी आपको, अब मुझे ये बता दें कि कौन लोग इन सारी कंडीशंस को फॉलो कर सकते हैं। मुझे वो अपने नाम बताएंगे, अपना नाम और अपना बैच नंबर। मैं सिर्फ 5 लोगों को सिलेक्ट करूंगी टॉपिक, उसके बाद उन 5 को बताऊंगी। अपना नाम और अपना बैच नंबर कमेंट में मेंशन कर दें अगर आप ये 5 चीजें करके प्रैक्टिकली करने के लिए तैयार हैं। मैं बार बार बता रही हूँ, इनमें से किसी एक चीज के ऊपर भी रिलीज नहीं होगी, ठीक है जी। आरोश, अगर ये मुझे दोबारा, और सेकंड थिंग इज दैट आप लेक्चर में सबसे पहले पहुंचे हुए होंगे, बाकी कोई आ ही आना है, आप सबसे पहले होंगे लेक्चर में। कोई भी मुझे अब आप देखें 5 लोगों को मैंने सिलेक्ट किया था, मेरे पास सिर्फ और सिर्फ
तीन लोग इस वक्त कमेंट में मौजूद थे, जो उन लोगों के मैं नाम ले रही हूँ, ये पांचों हर हाल में जब आपकी नेक्स्ट क्लास होगी सबसे पहले मौजूद होंगे यहाँ पे, ठीक है। आरोश इज द फर्स्ट पर्सन। आरोश किस बैच से हैं आप? आरोश अपना बैच मेंशन करें, अपने नाम के साथ अपना बैच मेंशन करें। ओके, अमीर हमजा फ्रॉम बैच 43, फ्रॉम बैच 43 अमीर हमजा, बैच 43 से ही हमारे साथ हैं। समी, समी फ्रॉम बैच 43, और बैच 43 से कोई एक और जिंदा आ जाए। समीउल्ला, ठीक है समीउल्ला आप हैं बैच 43 से, और बैच 43 से कौन है जी? आरोश आपने बैच नंबर नहीं बताया मुझे, अच्छा बैच 43 से आरोश है, ठीक है जी। बैच 43 से आरोश, अमीर हमजा एंड समीउल्ला, एंड नाउ मूविंग टुवर्ड्स द बैच 44 जी। बैच 44 से कौन कौन हमारे साथ है जो इन सारी कंडीशंस को फुलफिल कर सकता है? ये आप लोगों का प्रैक्टिकल चांस है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कभी भी आप लोगों को मौका कहीं नहीं दिया जाता कि आप आए और मेरी जगह पे आप पढ़ाएं। मैं आपको टॉपिक दे रही हूँ कि सामने आए और खुद का ये फेयर खत्म कीजिए। अगर आप इसी चक्कर में बैठे हुए कि जी मैडम कोई हमें टोटका बताएंगी, तो ये टोटके ही बता रही हूँ मैं, प्रैक्टिकली इसको टोटका करें, देखें आपके ऊपर कितना अच्छा इफेक्ट पड़ता है इन चीजों से। जरा ये डरना छोड़ दें, मेहरबानी करें। ओके, इट्स अ फरजाना फ्रॉम बैच 44, समरीन फ्रॉम बैच 44 एंड फरजाना फ्रॉम बैच 44 एंड मुकद्दस फ्रॉम बैच 44, डन। मैं बार बार दोबारा से जिन छह लोगों के नाम ले रही हूँ, अगर ये छह लोग नेक्स्ट क्लास में सबसे पहले मेरे साथ कनेक्टेड ना हुए, पहली बात तो ये जरा मैं नाम लिख के रख लूंगी और इनके सर्टिफिकेट रुकवा दूंगी, मैं क्लियर बता रही हूँ, अगर आप लोगों ने मुझे प्रेजेंटेशन ठीक ना दी तो। द फर्स्ट वन इज एन आरोश, नेक्स्ट अमीर हमजा, अमीर सॉरी समीउल्ला, दीस थ्री पीपल आर फ्रॉम बैच 43। बैच 44 से हमारे साथ समरीन, फरजाना और मुकद्दस। डन करें कि ये अपना नाम सुन चुके हैं कि ये लोग सिलेक्टेड हैं। सॉरी फॉर आरोश जी, मिस लास्ट 5 मिनट्स आर लेफ्ट। ओके थैंक यू जी, मुझे ये छह लोगों के डन चाहिए कमेंट में जिनके मैं नाम ले रही हूँ। इट्स आरोश, अमीर हमजा, आलिया मैंने चांस दिया था, आप लोगों ने अपना चांस वेस्ट किया है, अब मैं और लोगों को चांस देना चाहती हूँ। जब आप लोगों को चांस इतने सारे लोगों में से किसी को सिलेक्ट किया जाता है तो उसका मतलब ये होता है आप उसको अच्छे तरह से प्रेजेंट करें। अब मैं जरा आप लोगों को दूसरे लोगों को चांस देके दिखाऊंगी कि किस तरह से करना होता है। बट डेफिनेटली डोंट नीड टू बी वरी अबाउट इट, अभी हमारी और प्रेजेंटेशन होनी है तो उस पर हम आपको भी सिलेक्ट कर लेंगे दोबारा, मगर फिलहाल के लिए हम जिन लोगों को मैंने सिलेक्ट किया है, मैंने इसलिए अभी वर्दा को, आपको और जो एक और थी हमारे साथ मजी हैं, तीनों को मैंने खुद अभी स्किप किया, नेक्स्ट में देखेंगे आप लोगों को, डोंट वरी, अभी और भी प्रेजेंटेशन हमारी होनी है। इट्स आरोश, अमीर हमजा, समीउल्ला, समरीन, फरजाना एंड मुकद्दस। सो टॉपिक जो आपका होगा, टॉपिक आपका होगा जनाब बैच नंबर 43, आरोश, अमीर हमजा और समीउल्ला, ये तीनों मुझे अपनी अपनी बायोग्राफी सुनाएंगे। टॉपिक सुन लीजिए जरा गौर से, आप तीनों मुझे अपनी अपनी बायोग्राफी सुनाएंगे। बायोग्राफी का मतलब पता है क्या होता है? अलामा मोहम्मद इकबाल की बायोग्राफी सुनानी हो भी गूगल करें तो देखें कैसी हिस्ट्री निकलती है, यहाँ पैदा हुआ, फिर यहाँ हुआ, फिर उसके बाद यहाँ से बेसिक तालीम हासिल की, फिर आला तालीम के लिए यहाँ गए। लाइक वी हैव अ वेरी लॉन्ग डिस्टेंस स्टोरी ऑफ एवरी पर्सन ना, हम खुद भी एक स्टोरी है, हमारी खुद की एक स्टोरी है, हम आप कहाँ पैदा हुए, फिर क्या किया, उसके बाद क्या किया, उसके बाद क्या किया, लाइक ईच एंड एवरीथिंग। बायोग्राफी का मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ ये बता दो जी मैंने ये पढ़ा हुआ था। बायोग्राफी मीन्स ईच एंड एवरीथिंग अबाउट यू, अपना काला चट्टा खोलना, एग्जैक्टली ये ऐसे ही समझे बट इंग्लिश में खोलना अपना पूरा काला चट्टा। नाउ द थिंग इज व्हाट, मूविंग टुवर्ड्स द बैच 44, समरीन, फरजाना एंड मुकद्दस, दे ऑल विल टॉक अबाउट, व्हाट शुड दे टॉक, दे ऑल विल टॉक अबाउट द ह्यूमैनिटी, इंसानियत किसे कहते हैं, इंसान क्या होता है। बैच नंबर 44, बैच नंबर 44, समरीन, फरजाना एंड मुकद्दस, इंसानियत किसे कहते हैं जी। यूथ सी पीपल विल गोना टॉक अबाउट द टॉपिक आवर एग्जैक्टली द ह्यूमैनिटी इज, इज इट फाइन। अच्छा ये जो हैदर अली और ये लड़के जितने भी है ना बैच 44 के, अभी कमेंट करने हो पता नहीं है, आमिर थे अभी मैंने कमेंट में देखा था, हैदर थे और एक संजय थे, उसके बाद एक ग्रामेरियन भी है कोई, ये लोग जब कमेंट करने होते हैं सबसे पहले होते हैं, जब नाम सिलेक्ट करने की बारी आती है सारे भाग जाते हैं, कोई एक भी कमेंट में लड़का नजर नहीं आता मुझे, आई डोंट नो व्हाई। फिर बैच 44 की लड़कियां फ्रंट पे आ जाती हैं कि चाहे हम आ जाते हैं,
So the thing is what, be prepare yourself. और मैं आप तमाम लोगों के नाम जो है वो पेन डाउन कर चुकी हूँ जी. एंड नाउ यू हैव टू डू ऑल दैट थिंग्स. अमीर हमजा, बायोग्राफी बतानी है आपने अपनी, बायोग्राफी बतानी है अपने बारे में ए टू जी, हर चीज बतानी है अपने. जैसे अलामा इकबाल कायदे आजम की बायोग्राफी हम पढ़ते हैं, वैसे ही आपने अपनी बायोग्राफी बतानी है कि हु इज अमीर हमजा, दैट्स इट. बाकी ये कि जी आप में से कोई और शख्स, आप में से कोई और ऐसा जो इन दोनों टॉपिक्स में से किसी एक पे भी प्रिपेयर करना चाहता है तो वो कर सकता है. अगर हमारे पास टाइम बचा तो हम आप लोगों को भी चांस देंगे. अगर हमारे पास, क्योंकि आपको पता है रमजान की वजह से वी हैव कंपाइल्ड द टाइम एंड वी आर जस्ट गोइंग टू टेक अ स्टार्ट ऑफ द 5-5 मिनट्स सेशन. 3 मिनट की आपकी ये प्रेजेंटेशन होनी चाहिए. आप लोग भी, बाकी लोग भी, जितने लोग इस वक्त मुझे सुन रहे हैं तो आप लोग प्रिपेयर कर सकते हैं. टाइम बचे तो आपको भी चांस दिया जाएगा. मैं आप 6 लोगों से रिक्वेस्ट कर रही हूँ जी कि काइंडली नेक्स्ट क्लास में आप 7:30 राइट क्लास में मौजूद होंगे. राइट 7:30 क्लास में मौजूद होंगे. अगर आप तमाम लोग टाइम पे आएंगे तो हम टाइम से प्रेजेंटेशन स्टार्ट कर सकेंगे, और अगर आपको भी टाइम पे नहीं आएंगे तो टाइम बचेगा ही नहीं. सो थैंक यू सो मच जी. एंड ये चीजें कंडीशंस बता चुकी हूँ, किसी कीमत पे भी अगर ये अब प्रेजेंटेशन आप लोगों की खराब हुई, मैंने इस पूरे बैच की जो है वो सर्टिफिकेट रोक देना. मैं क्लियर बता रही हूँ, बी प्रिपेयर ऑन द थिंग्स बिकॉज दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. इफ यू आर नॉट वर्किंग ऑन एडवांस लेवल प्रॉपर्ली, सो वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल ऑफ ईच एंड एवरीथिंग. सो कीप इन माइंड दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. So take care of yourself, Ji, and best of luck for the next session. And I want to see everybody a very good and a confident speaker. एक पूरा दिन दिया जा रहा है, practice किया करें उसकी. जरा शीशे के सामने खड़े होकर खुद को सुनाएं, किसी दूसरे को सुनाएं. Do the practice of everything. This is the thing that will make you a perfect. So thank you so much and take care of yourself. See you in the next class. Allah Kiyama.